खराटों को ठीक करने के लिए मैं कुछ टिप्स और कुछ आसन और प्राणायाम बताऊंगा जिसे करने से आप अपने खराटों को ठीक कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, नेशनल स्लीप फाउंडेशन के अनुसार भारत में 42% मैन और 31% वुमेन खर्राटे की समस्या से जूझ रहे हैं। और आमतौर पर जब हम खर्राटे लेते हैं तो हम अपने मुंह से श्वास लेते हैं, जिस कारण से हमारे मसूड़ों की समस्या भी बढ़ती जा रही है और हमें नींद की समस्या भी हो रही है, जिस कारण से हम अपने काम को सही तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। खर्राटों को कम करने के लिए कुछ टिप्स बताऊंगा। पहला, आप बॉडी के अंदर पानी के इंटेक को बढ़ाएं। और दूसरा, आप लेफ्ट साइड कवर्ड लेके सोएं। और तीसरा, आप सिंपल फूड इंटेक करें। और चौथा, आप अपने मोटापे को कम करें। तो पहला आसन है आपका उष्ट्रासन, और दूसरा आसन है आपका हला आसन, और तीसरा आसन है आपका सर्वांग आसन।